السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم رب زدني علما. اللهم علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. آمين. برادران اسلام، پیارے بچوں، بزرگوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، اللہ کی توفیق سے اور اس کے خاص رحم و کرم سے آج رسول پورا کی یہ مسجد، اس مسجد میں اللہ رب العالمین نے زندگی کے ایک اور دن کے کچھ لمحات اس کی راہ میں اس کے بندوں کو بیدار کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم اللہ کے بندوں کے سامنے پھر آئیں اور انہیں بیدار کریں اور انہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں کچھ اہم ترین پیغامات رکھیں ان کے سامنے. ہمارے عزیز بھائی فضیلت الشیخ عزیر سلفی مدنی حفظ اللہ نے ابھی آپ کے سامنے بے شمار باتیں رکھی ہے. شیخ نے موجودہ دور کے کچھ حالات آپ کے سامنے رکھے ہیں. حالات کے سدھار کے تعلق سے میں کچھ باتیں رکھوں گا انشاءاللہ کہ حالات سدھریں گے کیسے. حالات بگڑے ہوئے ہیں، حالات کا سدھرنا بھی ضروری ہے نا. حالات کو سدھارے کا کون، کس کی ذمہ داری ہے یہ، ہے نا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فاتحہ کی جو آیت میں نے پڑھی ہے اس میں رب العالمین احکم الحاکمین نے کچھ بیان فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اہدنا الصراط المستقیم. ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک دعا سکھائی ہے کہ ہم اللہ سے اس طرح دعا کریں کہ اے اللہ ہمیں صراط مستقیم کے راستے پر، صراط مستقیم کا راستہ دکھا یا صراط مستقیم کے راستے پر چلا. غیر اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اے اللہ ہمیں وہ راستہ دکھا جس پر تو نے انعامات دیے ہیں، جس پر تیرا فضل ہوا ہے، جس پر تو نے اکرام سے نوازا ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. اے اللہ ہم ان لوگوں کے راستوں سے تیری پناہ چاہتے ہیں جن پر تیرا غضب نازل ہوا. جو لوگ بھٹکے ہوئے ہیں ان کے راستے سے ہم تیری پناہ چاہتے ہیں. آمین. ہر نماز میں صبح سے لے کر شام تک، چاہے وہ فرض نماز ہو یا نفل نماز ہو یا سنت نماز ہو، مسلمان اگر سورہ فاتحہ نہ پڑھے تو اس کی نماز نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. اس آدمی کی نماز نہیں ہے جو سورہ فاتحہ کو نہ پڑھے نماز میں. یہاں تک کہ جنازے کی نماز میں بھی سورہ فاتحہ پڑھنا ہے. دیکھیے یہ پانچوں نمازیں، سنت نمازیں، نفل نمازیں، اس کے علاوہ جنازے کی نماز، پھر اس کے بعد عید کی نماز، اس کے بعد ہم اشراق کی نماز پڑھتے ہیں،
या फिर इस्तिस्का की नमाज पढ़ते हैं या सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण जो भी नमाज हम पढ़ते हैं, हर नमाज में हमें सूरह फातिहा पढ़ना है। हर नमाज में हम अल्लाह से ये दुआ मांगनी है हमें कि अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला या सीधा रास्ता हमें दिखा। और हर नमाज में हम बारहा बार अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह उनके रास्ते पर चलाना जिन पर तूने इनामात किए हैं, उन लोगों के रास्ते से बचाना जिन पर तेरा गजब नाजिल हुआ है, जो भटके हुए लोग हैं। अल्लाहु अकबर। हर नमाज में हम अल्लाह से पनाह मांगते हैं कि अल्लाह हमको वो रास्ता नहीं चाहिए जिस पर तेरी फटकार हो, गुमराह लोगों का रास्ता नहीं चाहिए, अल्लाह हमें उससे बचाना। ये गुमराह लोग कौन लोग हैं, ये कोई इससे मुराद कौन लोग है? अल्लाह अकबर। इससे मुराद यहूद व नसारा है, यहूद व नसारा है। ये वो यहूद व नसारा है जिनके ताल्लुक से रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में बेशुमार मुकामात पर उनकी तारीफ बयान की है, उनकी तारीफ की है अल्लाह ताला ने, और उनको कहा है जरा मेरी उस नेमत को याद रखना। ऐ बनी इसराइल, या बनी इसराइल, उत्कुरु नेमत, ऐ बनी इसराइल मेरी नेमत को याद रखना जो मैंने तुमको नवाजा है। फद्दलतुकुम अलल आलमीन, मैंने तुमको तमाम आलमीन पर फजीलत बख्शी है। अल्लाह अकबर। तमाम आलमीन पर जिस कौम को फजीलत बख्शी गई थी, उस कौम पर हम बार बार उस कौम के ताल्लुक से कहते हैं ऐ अल्लाह जिन पर तेरा गजब नाजिल हुआ उनके रास्ते से बचाना, जो लोग गुमराह है उनके रास्ते से बचाना। अल्लाह अकबर। इतना बड़ा इनाम, इतना बड़ा इनाम, इतनी बड़ी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतने बेहतरीन अंदाज में जिनको मुखातिब किया है कुरान करीम में, उनके रास्ते से हम पनाह मांगे। अल्लाह अकबर। क्या जुर्म हो सकता है, क्या उन्होंने किया था ऐसा कि अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, जो उजाले के रास्ते थे वो अंधेरे के मुसाफिर बन गए, ऐसा क्या हो गया? अल्लाह अकबर। उन लोगों ने क्या किया? अल्लाह अकबर। ऐसे अजीम तरीन अल्लाह अकबर, उनके बारे में और भी, एक तो हम पनाह मांग रहे हैं, उसके अलावा अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह मायदा आयत नंबर 78 में रब्बुल आलमीन अहकमुल हाकिमीन ने बयान फरमाया लुइनल्लज़ीन कफरू मिन बनी इसराइल अला लिसानी दाऊद व ईसा बिन मरियम, लानत भेजी गई बनी इसराइल के ऊपर किसकी जुबान से? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की जुबान से और ईसा इबन मरियम की जुबान से। अल्लाह अकबर। लानत भेजी गई, लानत भेजी गई, नबी लानत करे किसी कौम पर तो इससे बड़ा अफसोस का मुकाम क्या होगा, इससे बड़ी अल्लाह अकबर क्या बात हो सकती है कि नबी, दो नबियों के बारे में अल्लाह तबारक व ताला कह रहा है ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ। अल्लाह अकबर। ये इसलिए कि वो नाफरमानी करते थे और हद से तजावुस करते थे, हद से आगे बढ़ जाते थे, और उसके अलावा क्या जुर्म था? कानू ला यता ना हौना अमुन करिन फलू हूं फबे समा कानू यफ अलून। अल्लाह अकबर। ये लोगों को बुरे कामों से नहीं रोकते थे, बुरे कामों से नहीं रोकते थे। बुरे काम बेशुमार है। सबसे बड़ी बगावत इस रोहे ज़मीन की, सबसे बड़ी बगावत क्या है? हम जिस खालिक की ज़मीन पे रहते हैं उस खालिक की इबादत ना करें, उसके हुक्म को तोड़ दे, उसकी नाफरमानी करे, उसका हक किसी और को दे। अल्लाह अकबर। ये सबसे बड़ी बगावत है। अल्लाह अकबर। इससे बड़ी बगावत इस रोहे ज़मीन पर कोई नहीं हो सकती मेरे भाइयों। और आज इस रोहे ज़मीन पर हम इंसानियत का ठहाटे मारता हुआ समंदर देख रहे हैं, और इन इंसानों में बेशुमार लोग उस खालिक को नहीं जानते हैं, उस मालिक की इबादत नहीं करते हैं, उस मालिक का मुकाम, उसका मर्तबा किसी और को दे रहे हैं। कोई पेड़ों की इबादत कर रहा है, कोई न जाने किन किन चीजों की लोग इबादत करते हैं। बाज लोग तो कुत्तों की इबादत करते हैं, कुत्ता बनना पसंद करते हैं कि मैं तेरा कुत्ता हूं, ऐसा कहते हैं। अल्लाह अकबर। बाज लोग कुत्ते शाह बाबा भी मौजूद हैं ना, घोड़े की इबादत, गधे की इबादत। अजीब व गरीब मामलात है, अजीब व गरीब हालात है। ऐसी सूरत में अल्लाह अकबर, उनको समझाएगा कौन, उनको नसीहत कौन करेगा, उनको कौन अल्लाह का पैगाम पहुंचाएगा? ये जिम्मेदारी किसकी है?
अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, कुंतुम खैरा उम्मा, ऐ मुसलमानों तुम बेहतरीन उम्मत हो, उखरिजत लिन्नास, तुम्हें लोगों के लिए बरपा किया गया है, तअमुरून बिल मारूफ, तुम भलाई का हुक्म देते हो, वतनहौन अनिल मुनकर, बुराई से रोकते हो, वतुमिनून बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान रखते हो। अल्लाह ताला ने यह अजीम काम, जो काम उन लोगों ने नहीं किया, बनू इसराइल ने जो काम नहीं किया, जिस काम से वो पीछे हट गए थे, वो काम नहीं करने की वजह से उन पर लानत भेजी गई, उनसे हम उनके रास्ते से हम पनाह मांग रहे हैं, अगर वो काम हम करने लगे तो हमारा भी अंजाम वो हो सकता है। मेरे भाइयों, हो सकता है। आज हमने देखा है, खानदानी मुसलमान है, धीरे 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 पहले उसकी नफिल नमाज छूटती है, फिर सुन्नत छूटती है, फिर फर्ज छूटती है, उसके बाद मस्जिद से ऐसा गायब हो जाता है कि कभी नजर ना आए, कभी नजर ना आए। हमने देखा है कई सारे मुसलमानों को कि वो लोग इस्लाम से धीरे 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 कर कर पीछे हट गए। आज हालात वाकई में शेख बता रहे थे, हालात बहुत ही ऐसे हालात चल रहे हैं कि ऐसी सूरत में उम्मत मोहम्मदिया बिलखसूस, उमूमी तौर पर नहीं, बिलखसूस अहले हदीसों की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है, और बढ़ जाती है कि अहले हदीसों में तमाम बुजुर्ग, तमाम नौजवान, सब के सब मिलकर दीन का इल्म हासिल करें, और ये जो भटकती हुई इंसानियत है, ये आदम की औलाद है, हमारे भाई है, इनकी अल्लाह अकबर इनके बारे में एक जज्बा दिल में लेकर, वही जज्बा जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में था, उस जज्बे के बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने सूरह कहफ में बयान किया, फला अल्लक बाकी उन नफ्स का अला आसारिहिम इल्लम युमिनू बिहादल हदीस असफा। अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया, ए नबी, क्या अपने आप को हलाक कर लोगे अगर ये लोग इस हदीस पर ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, ये जज्बा हमारे अंदर आना बहुत ज्यादा जरूरी है। मुसलमान खुदगर्ज नहीं है, मुसलमान खुदगर्ज नहीं होता है, बल्कि मुसलमान इस रूए जमीन पर अपनी भी फिक्र करता है और अपने इतराफ में रहने वाले तमाम लोगों की फिक्र करता है। उसको अल्लाह ताला ने दाई बनाया है। हम उस नबी के मानने वाले हैं जिस नबी के बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान में बयान किया। अल्लाह ताला कहता है, कुल, आप कहिए, हादिही सबीली, ये मेरा रास्ता है, अदऊ इलल्लाहि अला बसीरा, कि मैं लोगों को इल्म के जरिए लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूं। अदऊ इलल्लाहि अला मसीरा अना व मन तबानी, मैं भी बुलाता हूं, मेरी इत्तबा करने वाले भी बुलाते हैं। जो भी मुत्तबे रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सब के सब दाई है, वो सब के सब मुबल्लिग है, वो सब के सब दाई है। अल्लाह अकबर। अल्लाह तबारक व ताला ने कहा, अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी कहलवाया कि आप कहिए कि ये मेरा रास्ता है कि मैं और मेरी इत्तबा करने वाले अल्लाह की तरफ बुलाते हैं, अल्लाह की तरफ बुलाते हैं। आज मौजूदा दौर में जो भी हालात है, जब हम जायजा लेते हैं, अल्लाह अकबर, जब मैं खुद किसी और धर्म में था, उस वक्त मेरे दिल में बहुत सारी नफरतें थी, लाइल्मी की बिना पर, लाइल्मी की बिना पर बहुत नफरतें ही नफरतें थी। पता है, अभी हाल ही में दिवाली गई है, दिवाली की इब्तदा कैसे करता था, मोहल्ले में सबसे बड़ी दाढ़ी और झुब्बा कुर्ता पैजामा जो पहनता है, उसकी खिड़की पर ही पहला पटाखा फोड़ूंगा। अल्लाह अकबर। इतनी नफरत थी इस्लाम से, इतनी नफरत थी इस्लाम से कि अल्लाह अकबर, नाहक उन लोगों को सताना मुसलमानों को, ये शयातीन लगे हुए हैं। एक तो इल्म नहीं है, दूसरा शयातीन लगे हुए हैं कि बच्चा मेरा काम करता रहे, लगा रहे बच्चे मेरा काम तो करता रहे, और इस लाइल्मी की बिना पर बहुत सारे ऐसे उमूर हमने अंजाम दिए हैं। लेकिन जब हमें इल्म हुआ, हमें इस बात की जानकारी हुई कि हम उस खाली के कायनात की बगावत कर रहे थे, जिस अल्लाह ने हमें आंखें दी, जिस अल्लाह ने हमें जुबान दी, जिस अल्लाह ने हमें बोलना सिखाया, जिस अल्लाह ने हमें इस जमीन को बिछाया, आसमान को हमारे लिए छत बनाया, उस अल्लाह की हम बगावत कर रहे हैं, और उस अल्लाह की इबादत करने वालों के साथ हम सख्त तरीके
ही मामला अंजाम दे रहे हैं, उनको नाहक सिता सता रहे हैं। दिल भराया, अल्लाह अकबर, अफसोस होता है। आज भी वो बात याद करके हमें अफसोस होता है। मेरे भाइयों, ऐसे कई सारे लोग हैं जिनको इल्म नहीं है, ऐसे कई सारे लोग हैं जो नहीं जानते हैं, कुछ नहीं जानते हैं। बस घर में बता दिया गया कि भाई इनसे नफरत करो तो नफरत कर रहे हैं। उनसे मिलना, उनको समझाना, उनको दावत देना आसान अंदाज में, ये मुसलमानों की जिम्मेदारी है, खुसूसी तौर पर अहले दुसों की जिम्मेदारी है। मेरे भाइयों, एक तो मुस्लिम कौम में तमाम मसालिक एक तरफ है और जमात अहले हदीस एक तरफ है। अल्लाह अकबर, जमात अहले हदीस एक तरफ है, क्योंकि जमात अहले हदीस का दावा है, अल्लाह अकबर, कि हम कुरान और हदीस के मानने वाले हैं, हम कुरान और हदीस के मानने वाले हैं। इसलिए अहले हदीसों के नौजवानों, बुजुर्गों, मां और बहनों, अल्लाह अकबर, जब हम किसी बात का दावा कर रहे हैं तो हमारी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रायतिही। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि तुम में का हर एक जो है जिम्मेदार है, और उससे उसकी जिम्मेदारी का सवाल होने वाला है। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, ثم لتسألون يومئذ عن النعيم। अल्लाह अकबर, तुमसे फिर हर नेमत का सवाल होगा, और हिदायत अल्लाह की अजीम तरीन नेमत है, अजीम तरीन नेमत है। इस हिदायत का शुक्राना क्या है, जिस तरह अल्लाह ने हमारा इंतखाब किया है, हम भी भटकती हुई इंसानियत से मुलाकात करें, उनको आसान अंदाज में उनके सामने अल्लाह का पैगाम रखे नरमी के साथ। बड़े ही एक दाई जो है एक डॉक्टर की हैसियत रखता है, दाई एक डॉक्टर की हैसियत रखता है। आपने कभी डॉक्टर को देखा है? अल्लाह अकबर, डॉक्टर कैसे इलाज करता है? घर में अगर छोटा सा लग जाता है चोट ना, और अगर खून निकल जाए तो वालिदा बड़ी बेचैन हो जाती है, बेचारी, मेरे बच्चे को क्या हो गया। वालिदा जब लेकर जाती है, वालिद भी परेशान है, तो डॉक्टर क्या कहता, कुछ नहीं है, अभी ठीक हो जाएगा। बेटा तुम्हारा नाम क्या? बबलू। इंजेक्शन मार दिया, हटा दिया साइड में, एकदम आराम से आसान अंदाज में बहुत ही नरमी के साथ। अगर वही डॉक्टर ये कहे इतना बड़ा कट गया है, तुम तो ठीक ही नहीं होगे, सुनकर ही मर जाएगा वो आदमी, है ना, सुनकर ही मर जाएगा। तो इसी तरह एक दाई जो है एक डॉक्टर की हैसियत रखता है। ये सारे समाज में सब लोग मरीज है, किसी के अंदर कुफ्र का मर्ज है, किसी के अंदर बिदात का मर्ज है, किसी के अंदर खुराफात है, ये सारे मरीज है। अल्लाह ने जिम्मेदारी दी है, अल्लाह ने जिम्मेदारी दी है इन सब का इलाज करना है, वैसे ही इलाज करना है जैसे कि आप अलैहिस्सलाम ने इलाज किया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे इलाज किया, आपने इलाज कैसा किया उम्मत का। अल्लाह अकबर, अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, अल्लाह ताला कहता है कुरान करीम में, लकद मन्नल्लाह, ये अल्लाह का एहसान है, लकद मन्नल्लाह अलल मुमिनीन, मोमिनों पर अल्लाह का एहसान है, इद बअथ फीहिम रसूला, कि अल्लाह ने उन्हीं में से एक रसूल को चुनकर निकाला, यतलू अलैहिम आयातिही, वो अल्लाह की आयात की तिलावत करते हैं, वो युज़क्कीहिम, लोगों का तस्किया करते हैं, लोगों का तस्किया अल्लाह के कलाम से होगा, वो युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, और इल्म देते हैं किताब का और हिकमत का। अल्लाह अकबर, वह इन कानू मिन कब्लु लफी दलालिम मुबीन, इससे पहले यह कौम खुली हुई गुमराही में थी, बहुत बड़ी गुमराही में थी। अल्लाह अकबर, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे दावत दी, वैसे दावत देना यह हमारी जिम्मेदारी है। इसके लिए हमें क्या करना है? इल्म हासिल करना है, इल्म हासिल करना है। अब यह जरूरी नहीं कि भाई हम इल्म सुन लिए तो जो बुजुर्ग है 50 साल के 60 साल के, उस जहन में सोचे ठीक है भैया आप जाएंगे, हम मदरसे में पढ़ेंगे, उसके बाद आएंगे और उसके बाद लोगों को दावत देंगे। जितना इल्म है उतना पहुंचाएं, जितना इल्म है उतना पहुंचाएं, उससे ना ज्यादा पहुंचाएं, बना बना कर ना पहुंचाएं, ना कम पहुंचाएं, छुपा छुपा कर ना रखें, बल्कि जितना इल्म है उतना पहुंचाएं। हम में से कितने लोग हैं जो अजान का मतलब जानते हैं? हम में से कितने लोग हैं जो नमाज में सूरह इखलास पढ़ते हैं, उसका अनुवाद, उसका मतलब जानते हैं? हम में से कितने लोग हैं जो सूरह फातिहा का मतलब जानते हैं? मैं ऐसे ऐसे वाकयात तजुर्बाती अंदाज में रखूंगा आपके सामने कि गैर मुस्लिमों से जब मुलाकात हुई हमारी,
और हमने उनसे जब गुफ्तगु की अल्लाह अकबर, तो उन लोगों ने कहा अगर ये नमाज है तो हम सारे इंसानों को नमाज पढ़ना है। ऐसे ऐसे तजुर्बात रहे हैं हमारे। अल्लाह अकबर, चेहरे पर मुस्कुराहट होनी चाहिए। आज बीवी का झगड़ा जो है, घर में झगड़ा हो गया, पड़ोसी पे लोग गुस्सा निकाल देते हैं। अरे भाई तू बीवी से लड़कर आया मेरे भाई, पड़ोसी पर क्यों गुस्सा कर रहा है? घर का झगड़ा घर में, पूरे मोहल्ले को मालूम पड़ जाता है आज इसकी बीवी से इसका झगड़ा हुआ है। ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। चेहरे पर मुस्कान। और कई सारे लोग ऐसा भी करते हैं समाज में, सोसाइटी में लोगों से बहुत अच्छे अंदाज में बात करते, लेकिन अपने बीवी बच्चों से सख्तरीन अंदाज में बात करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि हमारे हुस्न सुलूक के, हमारे बेहतरीन अखलाक के सबसे ज्यादा मुस्तहक हमारे घर वाले हैं, हमारे घर वाले हैं। हम दूसरे की जो बीवी होती है, जी हाँ बोलिए, जी हाँ बोलिए, जी हाँ हाँ, जी जी हाँ हाँ, ऐसे बात करते हैं अपनी बीवी से। खाने में नमक क्यों बना डाला तूने, तूने तेन, ऐसे बात करते हैं लोग। अल्लाह अकबर। तो हम दावत की इब्तदा घर से करें, दावत की इब्तदा घर से करें, क्योंकि ये हमारे घर के लोग ये गवाही देंगे कि हम कैसे हैं। समाज में दूसरे लोग गवाही देंगे, भाई मौलाना आए हैं बंबई से, अच्छा जुब्बा पहने थे बहुत, लोग बोलेंगे तो नहीं मानी जाएगी। क्यों? मेरी गवाही मेरी बीवी देगी, वो मेरे साथ सबसे ज्यादा वक्त बिताती है, इसलिए मेरी गवाही अगर लेनी है तो मेरी बीवी मेरी गवाही देगी। खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही अना खैरुकुम लिअहली। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में बेहतरीन इंसान वो है जो अपने घर के लिए बेहतरीन है, और मैं गवाही देता हूँ कि मैं अपने घर वालों के लिए बेहतरीन हूँ। अल्लाह अकबर। तो हम अपने घर वालों के लिए बेहतरीन बने, हुस्न सलूक करें। माशरे में हम निकलते हैं, लोगों से भी अच्छा सलूक करें, अच्छे अंदाज में बात करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक मर्तबा किसी से मिलते, तो साहबा इकराम का बयान है कि हमारी ये आरजू होती कि दोबारा कब मिले, दोबारा कब मिले। आज हमसे एक मर्तबा कोई मिले तो वो कभी ना मिले, ऐसा हमारा अंदाज है, ऐसा हमारा अखलाक है। तो हम अपने अखलाक को सुधारें, चेहरे पर मुस्कान अल्लाह अकबर होनी चाहिए। अगर हम कहीं निकल रहे, किसी से मिल रहे, खंदा पेशानी से मुलाकात करें, अच्छे से मुसाफा करें, बातचीत करें, कोई मुसाफिर आ गया उससे अच्छे अंदाज में गुफ्तगू करें, वो भी तारीफ करे, भाई आज हमारे मोहल्ले हम गए थे भाई बनारस, अल्लाह अकबर वहाँ के लोग कितने माशाल्लाह कितने अच्छे अंदाज वाले हैं, अच्छे अखलाक वाले, अच्छे किरदार वाले, मुतासिर होकर जाएँ हमसे लोग, हमसे लोग मुतासिर होकर जाएँ, ऐसा होना चाहिए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को मुतासिर कर दिया करते थे। आपका अखलाक भी दावत था, आपका किरदार भी दावत था, आपने जुबानी दावत का काम तो किया ही है, लेकिन आपके अखलाक को देखकर भी कई सारे लोग इस्लाम कबूल किए हैं। अल्लाह, आज तो हम मस्जिदों में बड़े बड़े बोर्ड लगा देते हैं, भाई फला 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 हमारी मस्जिद में ना आए। जब हम अखलाक ही नहीं पेश करेंगे, जब हम सामने वाले से गुफ्तगु ही नहीं करेंगे, जब हम उसको अपना दीन ही नहीं समझाएंगे, जब हम बोर्ड लगा देंगे मस्जिद में कि फला फला नहीं आएंगे आए हमारी मस्जिद में, तो हम उनको दावत कैसे देंगे, समझाएंगे कैसे। एक मर्तबा मैं ट्रेन में सफ़र कर रहा था, हमारे सामने एक साथी थे, बैठे हुए थे, गैर मुस्लिम थे, मेरे सर पे बाल कम थे उस वक्त, तो ये काला जो है दाग देख रहे थे, वो देख रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, तो वो घबराए हुए पूछे, भाई एक सवाल करूँ, गुस्सा तो नहीं करोगे? पहले ये पूछ रहा था वो, उसको मालूम है कि भाई गुस्सा करूँगा मैं, क्योंकि वाकई में अगर कोई सवाल कर दे गैर मुस्लिम तो हम गुस्सा करते हैं। बोले गुस्सा तो नहीं करोगे? मैं बोला पूछिए क्या बात है। बोले ये आपके माथे पे काय का दाग है। मैंने कहा उसको, हम इस संसार के पालनहार नीले गगन के स्वामी अल्लाह को नमन करते हैं, उसके सामने साष्टांग करते हैं, उसके सामने झुकते हैं। आप मस्जिद में कभी आकर देखिए, आपको कोई तस्वीर नहीं मिलेगी, कोई मूर्ति नहीं मिलेगी। पैगंबर मोहम्मद हमारे आदर्श है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन हम उनकी पूजा नहीं करते, हम उनको आदर्श मानते हैं, हम पूजा नीले गगन के स्वामी की करते हैं, अल्लाह की, उसको नमन करते हैं। हाँ हाँ और क्या करते हो? वो सवाल करने लगा, फिर मुतासिर हो गया काफ़ी, फिर सवाल किया क्या करते हो आप लोग? फिर मैंने बताया अल्लाह अकबर, इसका अनुवाद ये है अल्लाह सच्चा भक्ति के योग्य, अकबर सर्वश्रेष्ठ है, सबसे बड़ा है। पहले हम अल्लाह अकबर कहते हैं और फिर हाथ बांधते हैं, और उसके बाद हम जो है दुआ पढ़ते हैं, दुआ का अनुवाद बताया, फिर सूरह फातिहा का अनुवाद बताया, अल्लाह अकबर,
पूरी नमाज का जब उसको तर्जुमा हिंदी में मैंने बताया तो उस शख्स ने फीडबैक क्या दिया, उस शख्स ने कहा अगर ये नमाज है तो दुनिया के हर इंसान को नमाज पढ़नी चाहिए। अल्लाह अकबर, नहीं जानते, नहीं जानते हैं अजान का मतलब, बताएं उनको, है ना, हर बात का मतलब बताएं। हम कहीं जा रहे, अगर हमें जो है दुआएं भी याद नहीं है। अभी मैं कल मेरी वालिदा से मिलने गया था, अल्लाह अकबर, वालिदा से मिलने गया था मैं अपनी, तो मैंने मेरी वालिदा को जब वो खाना खाने जा रही थी तो मैंने कहा बिस्मिल्लाह बोलो, तो मेरी माँ बोलती मुझे नहीं आता है बोलने, तो मैंने कहा माँ कम से कम ये तो बोलो कि ऊपर वाले के नाम से खा रही हूँ, ऊपर वाले के नाम से खा रही हूँ। तो वो, उसको ये बात बड़ी लग गई कि भाई ऊपर वाले के नाम से खा रहे। फिर मैंने उस, मुझे मौका मिला, मैंने कहा हाँ इस्लाम धर्म में हर कार्य जो भी हम काम करते हैं सब ऊपर वाले की वंदना है। अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है, अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्नात और इंसान को सिर्फ अपनी इबादत के लिए बनाया। इबादत के लिए बनाया इसका मतलब ये नहीं कि हम ब्राह्मण बन जाए, सन्यासी बन जाए, हम पहाड़ी पे चले जाए, हिमालय पर्वत पे हम जो है शादी ना करें, ये नहीं, बल्कि इबादत के लिए बनाया। इसका मतलब क्या है, हम वैसा जीवन व्यतीत करें जैसा ऊपर वाला चाहता है, ऊपर वाला चाहता है वैसा जीवन व्यतीत करें। हम सुबह वैसी करें, सुबह आँख खुलते हैं ना हम तो दुआ पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादा मा मातना व इलैहिन नुशूर, हम दुआ पढ़ते हैं। ये दुआ पढ़ने की वजह से ऊपर वाले की इबादत। अभी वहाँ से जैसे ही भदोही पहुँचा तो वहाँ पर एक साथी मिल गए, एक गैर मुस्लिम साथी थे और एक हमारे साथी थे आरिफ साहब, उनके सामने गैर मुस्लिम साथी बैठे हुए हैं, तो उनके एक साथी थे वो मुसलमान थे, वो कम इल्म थे, वो उनकी चाय में मक्खी गिर गई, तो हमने कहा भाई पूरा डुबो दो, पूरा डुबो दो। तो उसको मायूब लग रहा था, गैर मुसलमान था वो शख्स, लेकिन उसके बाजू में जो है उसका साथी बैठा होता गैर मुस्लिम, वो देख रहा है अरे ये लोग कैसे लोग हैं, मक्खी डुबो दो बोल रहे हैं। मैंने कहा हाँ डुबो दो उस मक्खी को। फिर उसके बाद मैंने उनको बताया कि अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जगत गुरु है, अभी गैर मुस्लिम को समझाना है उसको बताना पड़ेगा ना जगत गुरु कौन है भाई, जगत गुरु कहां से लिया तर्जुमा मैंने, वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन, आप सारे ब्रह्मांड के लिए जो है दया और सागर का, दया और करुणा का सागर है, रहमतुल्ला आलमीन है आप, रहमतुल लिल आलमीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैंने कहा जगत गुरु ने कहा है ऐसा, डुबो कर पियो। फिर मैंने उसके सामने, वो गैर मुस्लिम के सामने कहा अगर आप चाय ऐसे ही पीते तो आपको पुण्य नहीं मिलता, आपने एक सुन्नत पर अमल किया, आपको आज पुण्य मिला, सुन्नत पे अमल किया, अल्लाह के रसूल ने कहा हम सुन्नत पे अमल करेंगे तो हमें पुण्य मिलता है, हम कोई भी कार्य करते हैं तो वो ऊपर वाले की वंदना होती है, हम थूकते भी हैं ऊपर वाले की इबादत है क्योंकि हमें नबी ने सिखाया है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह, अगर चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे फत्तबिउनी तो इत्तबा करो युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। अगर आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हूबहू वैसे ही करते रहें, उनके पीछे चलते रहें, तो आपको हर कार्य में पुण्य मिलेगा। सोना भी इबादत, उठना भी इबादत, बाथरूम जाना भी इबादत, लेन देन करना भी इबादत। हमें वैसे ही जीवन जीना है जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिया है। तो ऐसे गैर मुस्लिमों से हम मुलाकात करें, उनको समझाएं, लाइल्म तबका है समाज में ये जो भी हो रहा है। अल्लाह अकबर, हमने वाकई में कश्मीर देखा, हालात बहुत, अल्लाह ताला हमारे भाइयों पर रहम फरमाए, लेकिन हम सुलह हुदैबिया को ना भूलें। इसके अलावा वो मंज़र हमें याद रहे कि अल्लाह अकबर साहबी रसूल को पीटा जा रहा है। कुछ दिन बीता, शेख ने पूरी तफसील बताई, पूरा एकदम अच्छी तरह रखा, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना आयत आई, अल्लाह अकबर कि अल्लाह ताला ने खुली फतह दी आपको। तो अल्लाह अकबर, ऐसा होता है मेरे भाइयों, अल्लाह के हर फैसले में हिकमत है, हर फैसले में अल्लाह की हिकमत है। एक कांटा भी चुभता है ना मुसलमान को, एक कांटा चुभने पर जो अल्लाह अज्र दे, एक कांटा चुभने पर जो अल्लाह अज्र दे, उस कौम पर कोई जुल्म करे अल्लाह छोड़ दे, नामुमकिन है, नामुमकिन है। इसको और अच्छी तरह समझते हैं, खाने काबा अल्लाह का घर है, अभिषेक ने बताया फलयाबुदु रब्ब हाज़ल बैत, इस घर के रब की इबादत करो, बताया
अल्लाह अकबर। खाने काबा, खाने काबा पर अबरा हमला करे जी, और खाने काबा से बढ़कर जिसकी इज्जत हो, अल्लाह के रसूल ने कहा ना ये खाने काबा से बढ़कर एक मुसलमान की इज्जत है, खाने काबा पर अबरा हमला करे तो अल्लाह अबाबील भेजे, खाने काबा से बढ़कर जिसकी इज्जत हो उस पर कोई हमला करे अल्लाह चुप हो जाए, नामुमकिन है, नामुमकिन है कि अल्लाह चुप बैठ जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा है वला तहसबन्नल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलुद दालिमून, अल्लाह ताला किसी भी जालिम के अमल से हरगिज गाफिल नहीं है, सारे जालिमीन को अल्लाह देख रहा है, लेकिन फमहिलिल काफिरीन अमहिलहुम रुवैदा, अल्लाह ताला ने काफिरों को थोड़ी छूट क्या दे दी ये समझते हमेशा रहेंगे, नहीं बल्कि अल्लाह अकबर अल्लाह रब्बुल आलमीन का कोड़ा बरसेगा, फसब अलैहिम रब्बुका सौत अज़ाब इन रब्बका लबिल मिरसाद। मेरे भाइयों हम सब्र से काम लें, अल्लाह रब्बुल आलमीन बेहतरीन फैसले आसमान से नाजिल करेगा, वो हमारा मालिक है, उसके सामने हम झुकते हैं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सामने झुका करते थे। हमें ये तालीम दी गई है कि हम उस अल्लाह के बारे में एकदम पूरी तरह यकीन रखे कि वह हमें जाया नहीं होने देगा इंशाअल्लाह, और इस यकीन के साथ मार्केट में उतरे हम। अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा या अय्युहर रसूल, ए मेरे रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, आपके तरफ आपके रब की तरफ से जो भी नाजिल हुआ है सब कुछ पहुंचा दो, अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपने रिसालत का हक अदा नहीं किया, लोगों की परवाह मत करना, वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, अल्लाह तुम्हें लोगों से बचाएगा। लोगों की तादाद देखकर घबराने वाली कौम नहीं है, तादाद देखकर घबराने वाली कौम नहीं है, ये कौम बहादुर कौम है, ये कौम की रग रग में बहादुरी है, ये घबराने वाली कौम नहीं है, क्योंकि इनका यकीन है कि इनके रब की तरफ से जो भी फैसले नाजिल होते हैं वो उनके लिए बेहतरीन फैसले होते हैं। इसलिए मेरे भाइयों सब्र तहम्मुल से काम ले, और असल मकसद जो हमारा है खैर उम्मत वाला मकसद उसको पसे पुष्ट ना डाले हम, मकसद ये हम मकसद पर जब फोकस करते हैं ना तो कोई ना कोई मसला आ जाता है, कभी जमात के आपसी मामला, कभी लोग आपस में लड़ रहे हैं, कभी आपसी अदावत, ना जाने क्या क्या मामला हमारे सामने हैं, सारे लोग लगे पड़े हैं एक एक मामला लेकर बैठे हुए। मेरे भाई जब सब ये करेंगे तो फिर यार दावत इल्लाह कौन करेगा, कौन समझाएगा लोगों को, हाँ मुसलमानों का एक तबका गलत राह पे जा रहा है धीरे धीरे, उनको कौन समझाएगा। अभी ये मुसलमान कौम हमारी, ये जो हमारे साथी है हमारे भाई है जो मुस्लिम कौम है लेकिन इल्म नहीं है उनको, उनको भी समझाना हमारी जिम्मेदारी है। एक मुसलमान है उसको जाकर हम समझाते हैं कि भैया अल्लाह ताला ने कुरान में ये कहा है, तो वो क्यों मना करता है मालूम है, नई नई बात कहते हो तुम, ऐसा बोलता है, क्यों कहता है वो, बेचारा जानता ही नहीं कुरान में क्या लिखा है, जो पट्टी पढ़ाई गई वही कह रहा है वो, जानता ही नहीं। हमें आम मुसलमानों को उभारना है इल्म पर, हम इल्म पर उभारेंगे, हम इल्म देंगे तब तो वहां से इल्म आएगा, वहां इल्म ही नहीं है इसलिए वहां से जहल आता है और हम परेशान होते, अरे उसने ये कर दिया, इसने ये कर दिया, किसी ने मारा तो नहीं हमें, किसी ने मारा हमें, किसी ने घर से निकाला, किसी ने जुल्म किया हम पर, नहीं किया। तो हमें फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है, बल्कि हमें इन तमाम लोगों के सामने जाना है, और जब भी हम मुसलमानों के सामने बात रखें दलाइल की रोशनी में रखें बात। कल एक सवाल एक भाई ने किया था, हमारे एक बरेलवी भाई ने कहा आप कुरान से साबित करिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में नहीं। मैंने कहा ठीक है मेरे भाई, हम कुरान से साबित करेंगे कि आप अलैहिस्सलाम को वफात हुई है, आपको मौत का लफ्ज़ अल्लाह ने इस्तेमाल किया है, हम साबित करेंगे, लेकिन आपको भी कुरान से ही हम जो बात साबित करेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौत आनी है, ऐसा ही लफ्ज आपको बताना है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौत नहीं आनी है, क्योंकि उसने पाबंद किया था भाई हदीस से नहीं, हदीस में इख्तलाफ होता है ऐसा लोगों का जहन है, हालांकि हदीस में इख्तलाफ नहीं है क्योंकि हदीस ही कुरान का खुलासा है, खुलासे में इख्तलाफ तो फिर कुरान में भी इख्तलाफ, क्या कह रही है ये कौम, जरा इनको अकल दे लोग कि भाई साहिब कुरान पर लोग एतराज कर रहे हैं,
मुफसिर कुरान पर लोग एतराज कर रहे हैं, आपने सलात और सलाम पर लोग एतराज कर रहे हैं, आपकी अहादीस आपकी जुमले हैं, आपकी बातें हैं। अल्लाह ताला ने आपको अल्लाह अकबर हदीस का खुलासा करने वाला बनाया। अल्लाह ताला ने कहा ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितजलबे, ए नबी उजलत से काम ना ले, इन्ना अलैना जमअहु व कुरआना, मैं कुरान को जमा करूंगा और इसका बयान मैं आपको सिखाऊंगा। कुरान का बयान हदीस है, हदीस के बारे में ये कहना गलत है। लेकिन कम इल्मी की वजह से उस भाई ने कहा कि भाई हदीस से नहीं कहना, कुरान से कहना। तो मैंने कहा ठीक है मेरे भाई, कुरान से कहते। मैंने तीन आयत उसके सामने बड़े अच्छे अंदाज में उसका तर्जुमा भी रख दिया। भाई आप उठाइए सूरह आले इमरान आयत नंबर 144, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कबलिहि रसूल अफइन माता औ कुतिलन कलबतुम अला अकाबिकुम, अल्लाह ताला ने कहा है। मैंने ये आयत उसके सामने रखी। उसके अलावा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ एक रसूल है, इनसे पहले भी बहुत सारे रसूल आए और चले गए। अगर इस रसूल को मौत आ जाए या इनको कत्ल कर दिया जाए, अपाइम माता इनको मार दिया जाए, ये मर जाए या इनको कत्ल कर दिया जाए, तो क्या तुम लोग इस्लाम छोड़कर एड़ी के बल पीछे हट जाओगे? जो भी हटेगा वो अपना ही नुकसान करेगा। दलाइल जब रखते हैं ना हम, अगर वो मान वो कह रहा है ना भाई हमारा कुरान अलग तुम्हारा कुरान अलग, ठीक है भाई तू पढ़ तो सही, पहले पढ़ता ही नहीं है, पढ़ा क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने बंदों की सिफत बयान की है। मेरे बंदे तो वो है जो कई सारे लोगों की बात को सुनते हैं और उसमें हक की पैरवी करते हैं। यार सबकी सुनना मेरे भाई और हक की पैरवी कर। जब इंसान के अंदर इल्म हासिल करने का जज्बा आएगा, अंधा आदमी क्या चलेगा रास्ते पर? आंख होगी तो चलेगा ना, कम से कम काना होगा तो भी देखेगा, वो काना आदमी भी देखकर चलेगा, वो अंधा है। तो हमें उसे इल्म इल्म पर उभारना है। सबसे पहली बात मुस्लिम कौम पर आज देखिए मौजूदा दौर में, अभी हम अगर सड़क पर कोई इजलास आम पर कहीं तकरीर करके आ जाए, फौरन दूसरा स्टेज लगता है गुस्ताखे रसूल वगैरह वगैरह वगैरह, यही रहता है उनके पास बोलने के लिए। कभी उन लोगों ने उम्मत को इल्म हासिल करने पर नहीं उभारा। इल्म हासिल करने पर उभारेंगे तो फिर 5 किलो बिरयानी चली जाएगी, 2 किलो हलवा चला जाएगा। इसलिए उम्मत को इल्म पर मत उभारो, उम्मत को उभारो वो गुस्ताखे रसूल था। अब वो कुछ भी उठाकर डाल दिया सीधे इल्जाम गुस्ताखे रसूल। हदीसे रसूल पढ़े हम गुस्ताखे रसूल, हम कुरान पेश करें हम गुस्ताखे रसूल, अल्लाह अकबर। तो हमें उन लोगों के सामने अहसन अंदाज में बात को रखना है, मुसलमान भाइयों के सामने। इसी तरह हमारे गैर मुस्लिम भाइयों के सामने अहसन अंदाज में उनसे मुलाकात करनी है, उनको उनके अंदाज में कुरान को समझाना है। कुछ आयतें आपके सामने रख दूं मैं गैर मुस्लिमों को समझाने के ताल्लुक से। गैर मुस्लिमों को हम कैसे समझाएं? पहली मुलाकात जब होती है तो हम गैर मुस्लिम से कैसे गुफ्तगू करें? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेशुमार मकामात में बेशुमार बातें बयान की हैं। हम किसी गैर मुस्लिम को समझाते हैं, मैं बुनियादी तौर पर किसी गैर मुस्लिम को समझाता हूँ तो सूरह बकरा की आयत नंबर 21 और 22 ज़रूर सुनाता हूँ किसी भी गैर मुस्लिम को। आयत क्या है? या युहन्ना सुअबदु, हे मानवगण वंदना करो, भक्ति करो, नमन करो, पूजा करो, उपासना करो, रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम, अपने उस पालनहार की जिसने तुम्हारा निर्माण किया है, वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, तुम्हारे पूर्वजों को भी बनाया है, लअल्लकुम तत्तकून, यही तुम्हारा बचाव है, यही तुम्हारा बचाव। बचना चाहते हो अंधकार से, प्रकाश की ओर आना चाहते हो तो उस प्रकाश देने वाले सूरज को जिसने बनाया उसकी वंदना करो, उसकी इबादत करो। क्यों उसकी इबादत करो? अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ध फिराशा, उसने धरती को तुम्हारे लिए बिछावन बनाया है, वस्समा बिनाआ, आकाश को छत बनाया है, व अनज़ल मिनस्समा इमाआ, आकाश से वर्षा की है, फअखरज बिही मिनत्थमरात, धरती से तुम्हारे लिए जीविका प्रदान की है, रिज़्क़ लकुम, जिसको तुम खाते हो, फला तजअलू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तअलमून। देखिए अहले इल्म के साथ जुड़ने का एक बहुत बड़ा फ़ायदा क्या होता है मालूम? कोई गलती हो रही है, पीछे बैठे हुए भाई आपने ये गलती की, अल्हम्दुलिल्लाह आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरे भाई, अल्लाह का एहसान है ऐसे लोग मौजूद है जो हमारी इसलाह करें। मेरे एक साथी है शेख नसीम सनाबली हफ़िज़ुल्लाह, मैं इस आयत का तर्जुमा पहले कैसे करता था, आखिरी जो टुकड़ा है इसका तर्जुमा करता था शेख इसका, कि खबरदार जानने के बावजूद कि ये संपूर्ण कार्य वो नीले गगन का स्वामी कर रहा है, नहीं खबरदार जानने के बावजूद कि ये संपूर्ण कार्य, क्या कार्य? सूरज का बनाना, जमीन का बिछाना, आसमान का बिछाना, ये सब काम वो शक्ति कर रही है, ऐसा बोलता था मैं, वो शक्ति कर रही है, उस शक्ति को छोड़कर किसी और की भक्ति मत करना, ऐसा मैं तर्जुमा करता था। शेख नसीम ने पकड़ लिया मुझे, अरे मुजाहिद भाई ये शक्ति कहाँ से आ गई भाई,
आप शक्ति शक्ति बोलेंगे तो वो कुछ और शक्ति समझ जाएंगे, ये लोग शक्ति की भी इबादत कर रहे हैं, मुझे नहीं, अब मैं तो आया हूं वहां से लेकिन मुझे इल्म नहीं था। तो इसको वाज़ह करें, वो शक्ति क्या है, वो अल्लाह है, अल्लाह का तारूफ दे लोगों को, अल्लाह के बारे में बताएं, वरना वही हाल हो जाएगा। एक भाई थे हमारे, उनको हम समझाते रहे तो उसने क्या कहा मालूम आखिर में, अरे बहुत बहुत शुक्रिया मौलवी साहब, अभी तक इतने लोगों की इबादत करता था, आज से अल्लाह की भी इबादत करूंगा। ऐसा हो जाएगा मामला, हमें ऐसा नहीं करना है, हमें बताना है ये कौन है। हमारे उस्ताद उस्तादुल असातिज़ा है शेख दुतुर सईद मदनी हफिदुल्लाह, ये जब दावा ट्रेनिंग ले रहे थे तो इन्होंने एक वाक़या अपना बयान किया। एक मकान में एक दाई दाखिल हुआ, दावत देने वाला, तो उसने देखा कि मकान में यहाँ से लेकर वहाँ तक तस्वीर है, पूरे देवी देवताओं की तस्वीरें हैं। शेख बोल रहे हैं कि हमने देखा इतनी सारी तस्वीरें, हमने उसको देखा, हमने कहा कि मेरे भाई ये कौन लोग हैं? तो उसने कहा भाई ये हमारे महबूद है, ये हमारे देवी देवता है। तो कहा अच्छा ये देवी देवता है आपके? शेख मुस्कुराए, शेख ने कहा अच्छा देवी देवता है आपके। फिर शेख ने थोड़ी देर के बाद कहा कि मेरे भाई क्या मैं एक प्रश्न पूछ सकता हूँ? तो पूछे क्या सवाल है? इतने लोगों में आपको किसने बनाया है? कैसा सवाल है वो, याद आ जाता है मुझे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक्य, फबोहित अल्लदीन कफर, उस काफिर का चेहरा एकदम फीका पड़ गया जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, वो आयत याद आ जाती है मुझे, लाजवाब हो जाएं लोग, लाजवाब हो जाएं। ऐसे हम इल्मी अंदाज में लोगों का रद्द करने की कोशिश करें इंशाल्लाह। जब उससे पूछा गया इतने लोगों में आपको किसने बनाया, तो जवाब नहीं दे पाया, वो लाजवाब हो गया, वो लाजवाब हो गया। तो हमें ऐसा अंदाज इख्तियार करना है गैर मुस्लिमों से हम जब भी मिलते हैं। मेरे भाई देखिए, आपका और हमारा बनाने वाला एक है, यदि बहुत सारे होते हैं तो आप में और हम में अंतर होता, किसी की नाक यहाँ, किसी की आँख यहाँ, किसी की कान यहाँ होने चाहिए थे, लेकिन हमारा साँचा और ढांचा एक समान है, यानी कि हमारा बनाने वाला एक है, है कि नहीं? ओप्पो का मोबाइल अलग होता है, वीवो का मोबाइल अलग होता है, दोनों का मॉडल अलग है कि नहीं? क्योंकि बनाने वाली कंपनी अलग है, लेकिन हम जिस प्रोडक्ट, जिस कंपनी के प्रोडक्ट है, वो एक ही कंपनी है, वो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हमें हमारी माँ की कोख में हमें बनाया है, एक जैसा बनाया है। अगर वो अलग अलग बनाता तो चुनाव हो जाता कि भाई भैया आपका बनाने वाला वहाँ है उसकी पूजा करो, हमारा बनाने वाला ये है हम इसकी पूजा करेंगे, चुनाव हो जाता। लेकिन हमारा साँचा और ढांचा एक समान है, यानी हमारा बनाने वाला एक है, हमें उसकी इबादत करनी है। पहले एक माबूद पर लाना है, उसके बाद अहसन अंदाज में धीरे धीरे काउंटर नहीं करना है, काउंटर मुनाजरे से नुकसान ही होते हैं, मुनाजरे से नुकसान ही होते हैं। दावत से, इनफरादी दावत, अगर हम देखिए इसमें को बहुत सारे लोग व्यापारी होंगे, किसी का दुकान होगा, किसी का और व्यापार होगा, अलग अलग अंदाज में, जो व्यापारी है व्यापारी अंदाज में दावत दे सकते हैं, लेन देन कर रहे हैं, इंसाफ के साथ लेन देन करें, है कि नहीं? हमारे हुस्न अखलाक से वो मुतासिर हो जाए, है कि नहीं? हाँ, उसके साथ कुछ एहसान भी कर दें, ये भी एक ज़रिया है दावत का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे थे, बांट रहे थे लोगों को, एक गैर मुस्लिम आया, लिया रकम पूरी, और जाके अपनी बिरादरी में कहता, अरे सब के सब इस्लाम कबूल कर लो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत देते हैं, बहुत देते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी भी दावत दी, अखलाक से, किरदार से, गुफ्तगू से, आप अलैहिस्सलाम ने हर अंदाज में जो है दावत दी है। तो हमें अपने अंदाज में कुरान और हदीस की इल्म की रोशनी में, उलमा की निगरानी में हम दावत का काम करें। माशाल्लाह यहाँ पे इदारे भी हैं कई सारे, मैं आए दिन नाम सुनता रहता हूँ, फ़ला इदारा है, फ़ला इदारा है। हर इदारा जो है बेहतरीन अंदाज में दावत का काम कर सकता है। अब्दुल हफीज़ भाई शेख, हर इदारा हत्तल इम्कान अपने अपने हद तक के काम कर सकता है। हाँ शेख, हमारे कुछ साथी हैं शेख महाराष्ट्र में, उनका काम मैं थोड़ा सा, क्योंकि काम की रगबत दिलाना है आवाम को। काम कैसा है? 2000 में बेहतरीन काम, 2000 रुपए में बेहतरीन काम। अभी 26 जनवरी आएगा, ज़रूर करना इंशाल्लाह, जो भी इदारा है मेरे भाइयों करना। देखिए कैसा इंसानियत, खिदमत खल्क, सड़कों में यहाँ वहाँ कोई ना कोई पड़ा होता है बेचारा, है ना, 500 रुपए का, 600 रुपए का फ्रूट ले लो, एक 600 रुपए का जूस का पैकेट ले लो, एक बोतल ले लो पानी की, जो एकदम माजूर लोग हैं, मजदूर लोग, उनको दो,
उनको दो। ये हमारे नबी की तालीम है कि लोगों का ख्याल रखा जाए। मुतासिर होते हैं ये सारे काम से। ये सब काम कौन करता है मालूम है? जो माबूदाने बातला की इबादत करते हैं, ईसाई हजरत। हम इस काम से दूर हो गए। हम इस काम, रमज़ान आता है, साल में एक बार रमज़ान आया, ज़कात आई, वो भी ज़कात मुकामी लोगों को मिलती ही नहीं है। पता नहीं कौन बेचारा मुस्तहक है, ये ढूंढते भी नहीं लोग। इल्ला माशाल्लाह, इल्ला माशाल्लाह। हो सकता है कि कुछ इदारे ऐसे हो जो माशाल्लाह अल्लाह का खौफ रखते हुए काम करते हो, ऐसा हो सकता है। लेकिन अक्सर देखने को ये मिला है कि मेरे भाई जो ज़कात के मसारिब है उसमें से एक जो मसरब है ज़कात का, उसको लोग छोड़े बैठे हुए है ना, एक उनके दिल को अपनी तरफ रगबत दिलाने के लिए एक मसरब है उनका। तो हम ये काम कर सकते हैं एहसान अंदाज में। उसके अलावा और भी हम अच्छे अच्छे काम कर सकते हैं माशाल्लाह। जो भी इदारे हैं वो अच्छे अच्छे अंदाज में काम कर सकता है। कभी कोई बीमार है उसकी आदत के लिए, ठंड का मौसम अभी शुरू हो रहा है, ठंड का मौसम शुरू हो रहा है, सड़कों में कई बेसहारा लोग पड़े हुए हैं, दिखावा नहीं किसी के लिए। एक अच्छा सा कंबल लेकर जाकर उड़ा कर आ जाओ, कितनी दुआएं मिलेगी। और वो देखेगा भाई दाढ़ी और झुब्बे और टोपी में है ना, वरना तो लोग टेररिस्ट टेररिस्ट कह रहे हैं भाई। बताएं, ये नबी की तालीम है हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बताएं, ये नबी की तालीम है। जानवर मर जाता है, लोग सड़क में पड़ा रहता है, लोग हटाते नहीं, जबकि हमारे नबी की तालीमात क्या है कि रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटा दिया जाए। हम बोलते जिसने डाला वो हटाएगा, ऐसा करते हैं हम, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सारे जो है दावत के अलग अलग अंदाज हैं मेरे भाइयों। ऐसे अंदाज में हम बेहतरीन अंदाज में बिरादराने वतन में भी दावत का काम कर सकते हैं, और हमारे जो मुस्लिम भाई हैं उनमें भी दावत का काम कर सकते हैं। रब्बुल आलमीन अहकमुल हाकिमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन कहने और सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाएँ। सिर्फ ये जुमला कहने की तौफीक से बचाएँ हमें। तकरीर अच्छी थी। तकरीर कब अच्छी होती है? जब अमल होता है, जब अमल होता है तब, वरना तकरीर अच्छी नहीं होती मेरे भाई। हम तारीफ नहीं सुनना चाहते हैं, हम ये देखना चाहते हैं तब्दीली क्या आई। तब्दीली आनी चाहिए। हाँ, बड़े बड़े इजलास हो रहे हैं, तब्दीली नहीं आ रही, तब्दीली आनी चाहिए भाई। रात भर लोग जाग रहे, भाई इजलास में आया हूँ, इजलास से आया हूँ, कि वो मौलाना ने क्या कहा है, क्या सुना, तूने क्या अमल किया, तेरी जिंदगी में क्या तब्दीली आई। इस्लाम तब्दीली चाहता है, तब्दीली का मुतालबा करता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला हमें सही मानों में उससे डरने की तौफीक अता फरमाए, और रब्बुल आलमीन की हक को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए, उसके इस दीन को फैलाने की तौफीक अता फरमाए अपने अखलाक से, अपने किरदार से। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने तारीफ़ की, दो अल्लाह ताला ने कहा, अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, वमन अहसनु कौलम मिम्मन दआ इलल्लाह वअमिला सालिहा وقال انني من المسلمين। और इससे अच्छी बात किसकी होगी कि अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ बुलाया जाए और खुद भी आमाले सालेहा किया जाए, और अपने किरदार से, अपने अमल से ऐलान कर दिया जाए कि हम अल्लाह के फरमाबरदार हैं। मेरे भाइयों, ये बेहतरीन काम है, ये नबियों का काम है, जो अल्लाह ताला ने हमारे सर पर ये जिम्मेदारी दी। अगर हम इस काम को अंजाम नहीं देंगे, अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए बयान फरमाया है कि तुम लोग ज़रूर बाज़रूर अम्र बिन मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का काम करते रहना, वरना अल्लाह की तरफ से एक ऐसा आज़ाब तुम पर मुसल्लत हो जाएगा, तुम दुआ करोगे तुम्हारी दुआ भी कबूल नहीं होगी। ऐसा तो नहीं कि ऐसा हमारे ऊपर हो रहा है कि हम दावत के काम से गाफिल हो गए हैं, हम अपनी प्रॉपर्टी बनाने के चक्कर में। मैं प्रॉपर्टी बनाने से रोक नहीं रहा हूँ। माल नहीं होगा तो फिर अल्लाह की राह में कैसे काम करेंगे हम? माल बनाए। सहाबा इकराम से बड़ा कोई धनी हो सकता है? हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान से ज़्यादा पैसे वाला कोई है? ज़्यादा बड़ा व्यापारी है कोई? हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बड़ा कोई बड़ा व्यापारी है? उसके बावजूद अल्लाह अकबर, वो लोग अल्लाह का भी हक पूरा करते थे और अपने माल का भी हक पूरा करते थे, अपने घर का भी हक पूरा करते थे। माल का वो लोग बताए नहीं भाई, अरे धंधा था, ये था, वो था। मेरे भाई, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सूरह मुनाफिकून की आखिरी जो है रुको, उसमें देखिए अल्लाह ने क्या कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ऐ ईमान वालो, तुमको तुम्हारा माल, तुम्हारी औलाद अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना कर दे। व मै यफ़ल्दालिका फ़ौलाइका हुमुल ख़ासिरून। जो भी गाफिल होगा वो अपना ही खसारा करेगा। व अनफिकू, खर्च करते रहो। मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुमुल मौत, इससे पहले कि मौत आ जाए, जो अल्लाह ने तुमको दिया है उसमें से खर्च करते रहना। फ़यक़ूला, तो तुम कहोगे, रब्बी लौला अख़रतनी इला अजलिन करीब, अल्लाह थोड़ा मौखर करेगा, थोड़ा वक्त मिलेगा हमें,
فَصَدَّقَ وَاكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ, صدقہ کر کے ابھی صالحین میں سے بن کر آتا ہوں. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا, ایک بار کسی کا وقت ہو جاتا ہے تو اس کو مہلت نہیں ملتی, آنے جانے کا کھیل جاری ہے, کون جانے کب کس کی باری ہے. سر پہ منڈرا رہا ہے اسرافیل, موت کا گھوٹ بہت ہی کھاری ہے. اللہ اکبر, کب مر جائے معلوم نہیں ہے. آج یہاں ہے بنارس میں, ممبئی پہنچیں گے یا نہیں معلوم نہیں ہے. آج یہاں بیٹھے ہیں, گھر پہنچیں گے یا نہیں معلوم نہیں ہے. اس لیے ہمیں فکر کرنا ہے, یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے آخرت کے لیے کیا جمع کیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, اور ہر نفس یہ دیکھے کہ اس نے آخرت کے لیے کیا جمع کیا. پھر اللہ نے کہا فتقوا اللہ, پھر اللہ سے ڈریں, ان اللہ خبیر بما تعملون. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے عمل سے پوری طرح واقف ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے, ختمہ بالخیر عطا فرمائے, اور صحیح معنوں میں دعوت اللہ کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اس کا مخلص بندہ بننے کی توفیق عطا فرمائے, گھر والوں کے حقوق پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے, معاشرے والوں کی حقوق پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے, لوگوں کی کا احترام کرنے کی, بزرگوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, بچوں کے ساتھ رحم کا معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ڈائریکٹلی کاؤنٹر کسی کو ہی نہیں کرے گا, یہ نہیں, یہ بدعت ہے, واقعی میں بدعت ہے, ہم بدعت مانتے ہیں, ایسا تھوڑی سنت ہے, وہ عید میلاد النبی منانا سنت ہے, ہم نہیں مانتے اس کو. لیکن اگر کوئی ہم سے سوال کرے گا تو ہم اس کو علمی جواب دیں گے, انشاءاللہ علمی جواب دیں گے, تو مشرک ہے, تو جہنمی ہے, یہ انداز نہیں اختیار کریں گے, یہ انداز نہیں اختیار کریں گے. یہ مشرکین مکہ کا انداز ہے. ہمارا انداز کیسا ہے؟ حسن انداز میں. مریض قریب آئے گا تو علاج کریں گے نا, مریض کو ڈرا کر بھگا دو گے تو علاج کیسے ہوگا, ہے کہ نہیں؟ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد, اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, واتوب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.